कैसे हो आप लोग। मैं किशोर गौतम और आप लोग देख रहे हैं किशोर साउंड कैबिनेट किशोर K80। मैं आज आपके सामने में लेके आया हूं औजा का लाइनरी जो न्यू डायनामिक स्पीकर लगा हुआ है इसके अंदर में। इसका मॉडल नंबर है ALX15000। मैंने कहने का मतलब ALX 15000 2400 वाट देता है लाइनरी 8 ओम से 884 ओम्स 884 ओम्स। यहाँ पर देखो भाई नजदीक आओ। फ्रीक्वेंसी आपका 58 से लेकर 20000 तक, ठीक है। और इसका मैक्स SPL है 128 dB और एक लाइनरी आपका 8 ओम्स इम्पीडेंस। इस बार औजा ने काफी बढ़िया लुक्स किया है। इसका हैंगिंग सब काफी दमदार किया है भाई। नजदीक आओ, इसका क्लिप मैं सब दिखाता हूँ। क्लिप काफी दमदार, एकदम बड़ा बड़ा क्लिप सब किया है। देखो क्वालिटी एकदम बोले तो मस्त है। यहाँ पर देख सकते हो हैंडल का, देखो हैंडल क्वालिटी काफी बढ़िया किया गया, काफी हाई क्वालिटी हैंडल क्वालिटी। और इसका जो फिटिंग सब भी काफी हाई क्वालिटी फिटिंग किया गया है। यहाँ पर देखो इसका पीछे के में मैं आपको लुक्स दिखाता हूँ। सुनील भाई आप इधर आओ। यहाँ पर फिर लिखा गया देखो कंटिन्यू पावर 1200 वाट, फ्रीक्वेंसी रेंज 58 से लेकर 20000 तक, नॉर्मल इम्पीडेंस 8 ओम्स। एक लाइनरी के बारे में बोल रहा हूँ। इसका मॉडल नंबर है ALX15000, ठीक है। यहाँ पर कनेक्शन के बारे में बोला गया है। पेंट की क्वालिटी काफ़ी ठीक है, दमदार है। और इसका बारे में और आगे से मैं दिखाता हूँ। ब्रांडिंग दे भाई, देखो चारों तरफ से औजा का काफ़ी अच्छा सा ब्रांडिंग किया गया है। और ग्रिल की क्वालिटी प्योर इम्पोर्टेड 16 गेज का ग्रिल दिया गया है। काफ़ी एकदम न्यू लुक्स के साथ में काफ़ी अच्छा दिख रहा है और बज भी काफ़ी दमदार रहा है। आपको भरोसा नहीं हो रहा है ना कितना अच्छा बज रहा है।